मौसम देखकर लगता है कि जल्द ही बारिश होगा। राधे राधे दोस्तों, आज मेरे डेयरी फार्म स्टार्ट करने के 365 दिन के चैलेंज का 50वां दिन है। दोस्तों, इतना ज्यादा गर्मी है, उसके साथ उमस भी बहुत ज्यादा है। काम करने में हालत खस्ता हो जाती है। दोस्तों, अभी 2 दिन भी नहीं है, इसका दीवार में किया और लीवर टैनिक भी दिया था। मैंने इसके शरीर में यह दोनों देने के बाद करंट दौड़ने लगा है।